Welcome to your operations management class. Today we will study the aggregate planning. Aggregate planning means what? Normally there are two types of planning are made by the top management. Short term planning and long term planning. There are two types of plan. One is long term planning and second one is short-term planning. In case of long-term planning, the fixed factor are constant. That means what? Long-term planning, in 2020 it is decided that the plant capacity is equal to 1 lakh unit of output per month. That means until till 2025. That means for 5 year period from 2020 to 2025. For 5 year period, our top management decided that our plant capacity will be 1 lakh unit. That means per month we can produce only 1 lakh unit, we can't produce more than that because our plant capacity is restricted to 1 lakh unit. Clear? Like that, land, building, machines, whatever may be the fixed factor of the organization that are fixed for long period. It cannot be changed within a short period. Mo pakre jaha land, building, plant, machine achi mu prati 2 masu 3 masu 4 masu change kari paribi pilamane, it is not possible. Fixed factor cannot be changed in short period. Normally the fixed factors are decided for long term planning. So in between the long term planning we need to adjust the demand of short term period. To kon ache dekho mu prati mas re lakh unit hi production kari paribi to mor monthly demand kon mane kar mor january 2020 re mor kar 90k demand, february hela 95k demand, march re hela 105k मान लखे 5000, अप्रैल रे हेला 70k, माने करो मई रे हेला 120k. दैट मींस माय फिक्स्ड कैपेसिटी इज 1 लाख यूनिट पर मंथ टू बी प्रोड्यूस्ड. मासो को मु बेसेले लखे यूनिट प्रोडक्शन करि पारिबि, जो मास रे लखे 20000 यूनिट डिमांड हो से मास मु केमिति मैनेज करिबि. हाउ कैन आई मैनेज इन शॉर्ट पीरियड डिमांड फ्लक्चुएशंस. लॉन्ग टर्म प्लानिंग को करी सके पिला ने लॉन्ग टर्म प्लानिंग वाला टाइम में मतलब शॉर्ट टर्म एडजस्टमेंट करेंगे. शॉर्ट टर्म प्लान बा शॉर्ट टर्म एडजस्टमेंट जो करेंगे, हाउ इट इज पॉसिबल. एवरी मंथ डिमांड इज विल नॉट बी इक्वल. एवरी मंथ डिमांड विल नॉट बी इक्वल. डिमांड विल बी डेफिनेटली फ्लक्चुएट. सो माय फिक्स्ड प्लांट कैपेसिटी इज 1 लाख पर मंथ, बट डिमांड कैन बी बिलो 1 लाख एंड मोर देन 1 लाख आल्सो इन डिफरेंट मंथ. सो the manager need to adjust the demand within the fixed facility. The manager cannot change the fixed factor facilities, plant, machine, land, building, a sabu short term re change kari paribo nahi, kintu taku amar demand se adjust kari bar achi. 19 le jame fulfill aram se kar dabo, 95 le fulfill kar dabo, 105000 hele bi 105k, that means 105000 demand hele bi taku डिमांड मीट करबा को पड़ेबो ना. से कहो कि मो मंथ रे लखे यूनिट कैपेसिटी मो 5000 दे नि जाओ, मो लखे का सेल करबे 5000 रो सेल्स कोन से कम करबो नाही. तो द मैनेजर नीड टू एडजस्ट द डिमांड विद इन आवर फिक्स्ड फैसिलिटी. लखे 20000 नि होला टिल द मैनेजर नीड टू एडजस्ट. सो आमे जो फ्लक्चुएशन डिमांड को मैनेज करिया पई आमे एग्रीगेट प्लानिंग करंती. सो व्हाट डू यू मीन बाय एग्रीगेट प्लानिंग? Aggregate planning is an intermediate term plan decision. Intermediate term plan means our long term planning is 2020 to 2025. This is the long range planning. And a long range planning bhitara period ta demand supply manage karibar ko ame koche aggregate planning. Aggregate planning means intermediate term plan. Gute long term plan ro intermediate the mochi period ta re our demand fluctuation ta ame kebi manage karibar.
aggregate planning is an intermediate term plan decision. It is the process of planning the quantity and timing of output over the intermediate time horizon. तामने कौनो quantity and timing. January month में 90,000 demand होगा. 90,000 वो कितनी की demand होगी बोलते कौन है timing January quantity 90,000. February 95 होगा वो demand होगी बोलते. March में 105k होगा वो demand होगी अप्रैल में 70k होगा वो demand होगी बोलते. मई में 120k होगा वो demand फुलफिल करेगा वो पड़ेगा. So it is the process of planning the quantity and timing of output over the intermediate time horizon. Intermediate time horizon रे ये जो 2025 भीतरे मो मोर डिमांड सप्लाई केमिति इक्वल करबे सेटा होछ मोर एग्रीगेट प्लानिंग. क्लियर? तब विदिन दिस रेंज द फिजिकल फैसिलिटी आर एज्यूम्ड टू बी फिक्स्ड. फिजिकल फैसिलिटी मींस प्लांट मशीन लैंड बिल्डिंग दैट आर डेफिनेटली बी फिक्स्ड. The fixed factor cannot be changed within a short period of time. Therefore, fluctuation in demand must be met by varying the labor force. So, हमें कौन करेगा? हमारे को physical fixed factor fixed रहेगा. Physical factor change लगे plant land resources को change लगे. हमारा maximum capacity जो 1,00,000 तो एबे मोरो एज और बॉडी मोगी कमी कम को कितने मैनेज करेंगे? फ्लक्चुएशन ऑफ डिमांड को केवे मैनेज करबे एदर मु लेबर फोर्स टेंपरेरी लेबर जति डिमांड अधिका हैला टेंपरेरी लेबर इंक्रीज कर दियो डिमांड कमी होला टेंपरेरी लेबर को कम कर दियो तो मु लेबर फोर्स चेंज करे एडजस्ट कर परबे. आ कोन कर परबे इन्वेंटरी मुडा वेयर हाउस करबे प्रति मास रे लक्षेडा प्रिपेयर करबे जति मोर 95 डिमांड ताले मोर 5000 स्टॉक रहला तापरे 90 डिमांड 10000 स्टॉक रहला तापर 105 डिमांड स्टॉक रु काढि दियो तापर 70000 डिमांड तायो 30000 स्टॉक रु होला त माने मु को करि परबे इन्वेंटरी मेंटेन करि परबे मु प्रति मास रे लक्ष्य रे प्रिपेयर करबे जदि मोर डिमांड लक्ष्य रु कम थिबो ताले मोर इन्वेंटरी रे रहिबो जदि मोर डिमांड लक्ष्य रु अधिक थिबो ताले मु इन्वेंटरी यूज करबे. क्लियर? तो फर्स्ट ऑप्शन थिला मु लेबर फोर्स चेंज करि एडजस्ट करि परबे. सेकंड होजी इन्वेंटरी चेंज करि परबे. थर्ड होजी सब कॉन्ट्रैक्टिंग. सब कॉन्ट्रैक्टिंग माने सब कॉन्ट्रैक्टिंग माने कोन होला सब कॉन्ट्रैक्टिंग माने मु प्रति मास रे लखेले करबे जदि केबे अधिक डिमांड हे गला ताहे मु को करबे कम माने त मु सेम रे एडजस्ट करबे अधिक होबे सब कॉन्ट्रैक्टिंग करबे. आ जों का करबे मु लखे 5 डिमांड मु लखे दे करबे. आ जों हमर कॉम्पिटिटर जे थिबो कि मोर जार सहित भर रिलेशनशिप ता कोइ तू 5000 दे करबे मते मु लखे 5 सेल करबे. सब कॉन्ट्रैक्टिंग बे अंदर करबे. आउरी कम करि परिबा आमे सॉफ्ट कॉन्ट्रैक्टिंग करबो सहित आउरी आमे टाइम होरिजन चेंज करि परिबा ओवर टाइम करि परिबा लेबर कोर्स चेंज करि परिबा इन्वेंटरी दे परिबा सॉफ्ट कॉन्ट्रैक्टिंग दे परिबा ओवर टाइम भी करि परिबा. मु नॉर्मली 8 घंटा काम करले लक्ष्य प्रोडक्शन होछि मते लक्ष्य 10 ए वर्ष डिमांड तो मु कोन करबि 8 घंटा बदले 9 घंटा प्रोडक्शन कर डेली तो दिनो घंटा ले करले हमर दिगत प्रोडक्शन हो तो ओवर टाइम भी करि परिबा. इमिति सब करि कि लेबर कोर्स चेंज करि कि इन्वेंटरी मेंटेन करि कि सॉफ्ट कॉन्ट्रैक्टिंग करि कि बा ओवर टाइम करे कि हम कोन मैनेज करे पड़ेबो फ्लक्चुएशन इन डिमांड को मैनेज करे पड़ेबो जोटा हम को जे एग्रीगेट प्लानिंग ला. फाइनली एग्रीगेट प्लानिंग सिक्स द बेस्ट कॉम्बिनेशन टू मिनिमाइज द कॉस्ट. हेले हम पर तीन चार ऑप्शन छ लेबर कोर्स चेंज करे पर इन्वेंटरी मेंटेन करे पर सॉफ्ट कॉन्ट्रैक्टिंग करे पर ओवर टाइम करे पर किंतु एग्रीगेट प्लानिंग कोन काम करबो ए चार ऑप्शन को ऑप्शन यूज करले सबटु कम कॉस्ट पड़ेबो तो हमें एग्रीगेट प्लानिंग को फॉलो करबा. ए जो हमको जो ऑप्शन जा रहला से जोटा सब तो मिनिमम कॉस्ट पड़ेबो सेटा को हमें फॉलो करबो. ठीक है? तो करी के मो एडजस्ट करी परबे मोर
शॉर्ट टर्म डिमांड फ्लक्चुएशन था, डिमांड कम मिला टेंपरेरी लेबर को बाहर कर दियो, डिमांड बढ़ा टेंपरेरी लेबर को अपॉइंटमेंट दियो। सेकंड इन्वेंटरी, इन्वेंटरी मेंटेन कर ले, डिमांड कम है छि म गोदाम रे रखि देबी, लखे प्रोडक्शन बोली डिमांड 90000 10000 इन्वेंटरी को बोला, डिमांड अधिक है छि इन्वेंटरी को काढ़ के सप्लाई कर देबी, तो इन्वेंटरी मेंटेन कर पारे। नंबर 3 ओवर टाइम, सो मु गोटे फिक्स्ड लेबर फोर्स रखिली, जदि डिमांड बढ़ला ताहले मु ओवर टाइम करैली, जति कि डिमांड बढ़ला सेहि सर मु ओवर टाइम करै करै लेबी, ओवर टाइम नै पारे। तापर सब कॉन्ट्रैक्टिंग माने कौन, सब कॉन्ट्रैक्टिंग माने मते जति कि डिमांड अछि मो जति कैपेसिटी सेति प्रोडक्शन लेबी, जति सेति कि हेइ पाबो नै ताहले मु कॉल करबी आउ कोनोसी लोक द्वारा आमे काम करै के आके सप्लाई करबो। ओवर टाइम तमे कोन होचे चेंज इन, चेंज इन वर्किंग आवर, चेंज इन वर्किंग आवर मतलब घरे तमरो दिन को 8 घंटा काम को बहुत तो कमे पारियो ना, 8 घंटा पई सैलरी दो 6 घंटा करि पडा लिखो कि नाही, चेंज इन वर्किंग आवर माने तमे बढे के ओवर टाइम ही कर पारियो, डिमांड नथिले भी एम्प्लॉई जे कि बसिबे कि तमे एम्प्लॉई आसनली कहि परियो, खाली तमो जदि एक्स्ट्रा डिमांड होजे ताले तमे काम करि परियो, वर्क आवर बढे परबो जे तमे कोछ ओवर टाइम। सो इन एग्रीगेट प्लानिंग फॉर मैनेजिंग द शॉर्ट टर्म फ्लक्चुएशन ऑफ डिमांड देयर आर फोर स्ट्रेटजीज, नंबर 1 चेंज इन द लेबर फोर्स, नंबर 2 इन्वेंटरी मेंटेन, नंबर 3 ओवर टाइम एंड नंबर 4 सब कॉन्ट्रैक्टिंग। लिखि दियो प्लान नोट रे कि तापर आगु बढियो। हेलो पिला, पिला माने एग्रीगेट प्लानिंग का पॉइंट एबे परिवार क्वेश्चन नंबर 11 रिलेटेड टू एग्रीगेट प्लानिंग, हैला एग्रीगेट प्लानिंग का क्वेश्चन नंबर 11 प्रथम रिलेटेड टू एग्रीगेट प्लानिंग, हैला देखो से कौन पहला क्वेश्चन नंबर 11 रे, एबीसी को हैज डेवलप्ड ए फोरकास्ट फॉर द ग्रुप ऑफ आइटम्स दैट हैज द फॉलोइंग डिमांड पैटर्न, क्वार्टर 1 रे 270 डिमांड, क्वार्टर 2 क्वार्टर 3 एमिते आटा क्वार्टर, क्वार्टर माने केते पिला माने 3 मास, आटा क्वार्टर माने 2 वर्ष, वर्ष को 4 क्वार्टर हेथाय, 12 मास गोटे क्वार्टर 3 मास, तले वर्ष को 4 क्वार्टर 2 वर्ष रो हमर क्वार्टर रे डिमांड देला। क्यूमुलेटिव डिमांड, क्यूमुलेटिव माने कोन पिला माने आमे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी करले सेमिते डिमांड देला मिसे देला, 270 270 रे 220 मिसेले 490, 490 रे 470 मिसेले 960, ए हिसाब रे क्यूमुलेटिव डिमांड देला। तो हम को करियर से देखो, the firm estimates that it costs 150 per unit to increase the production rate and 200 per unit to decrease the production rate, ta mane hum kon kariba na amko first sentence amko information mil lagi ame jodi output badheba ko chahiba mane gata quarter re jaha kartile next quarter re output badheba ko chahiba tahale amko 150 per unit kharcha hobo, jodi ame kamaya ko chahiba ताहले 200 खर्च हो, किमिति प्रॉब्लम कोला टाइम अटिक भल से बुझिबो, ता माने हमर स्ट्रेटजी 1 आउटपुट कमे परिबा बढि परिबा, स्ट्रेटजी 2 कोन दला ₹50 पर यूनिट
रुपीज 50 पर यूनिट पर क्वार्टर टू कैरी द आइटम इन द इन्वेंटरी इन्वेंटरी रे रखिया पाई स्टॉक रे रखिया पाई पिला माने हमर केते खर्च होबो 50 पर क्वार्टर जदि हम स्टॉक मेंटेन करबा तले गुटो गुटो यूनिट को गुटे क्वार्टर जदि इन्वेंटरी रखे तले 50 टका खर्च होबो ता माने हमर दुटा ऑप्शन होला गुटो जो प्रोडक्शन इंक्रीज डिक्रीज करि परबा दुई नंबर होची कोन इन्वेंटरी मेंटेन करि परबा तापर पहिला एंड रुपीज 100 पर यूनिट इफ सब कॉन्ट्रैक्टेड कंपेयर द कॉस्ट ऑफ द प्योर स्ट्रेटजी प्योर स्ट्रेटजी माने कोन हमें जो स्ट्रेटजी अप्लाई करबा गोटे का स्ट्रेटजी अप्लाई करबा चेंज करबा त माने हम जे सब कॉन्ट्रैक्टिंग करबा हमरो सब जक फ्लक्चुएशन को सब कॉन्ट्रैक्टिंग ही करबा जदी हमें इन्वेंटरी मेंटेन करबा आठ जक क्वार्टर इन्वेंटरी का मेंटेन करबा जदी इंक्रीज डिक्रीज करबा आठ जक क्वार्टर इंक्रीज डिक्रीज करबा किंतु हमें तीन जक प्लान मिक्सिंग करि परबा नाही प्योर स्ट्रेटजी माने जेकोसी गोटे का स्ट्राटेजी अप्लाई करि परबा कोड अप्लाई करि पर चाहे कॉस्ट कम पड़ो आम पाखे तीन टाइम स्ट्राटेजी रहा कौन रहा प्रथम कहला इनक्रीज करने 150 खर्च हो डिक्रीज करने के खर्च हो 200 ताने इनक्रीज डिक्रीज आउटपुट करा मैंने दुटा जिनस एर ओवर टाइम करा ना बोली कहे लेबर फोर्स चेंज कर दुटार जोड़ा अप्लाई कले भी आम इनक्रीज डिक्रीज कर फर्स्ट पॉइंट सेकेंड पॉइंट कर इन्वेंटरी मेंटेन करवा पर क्वार्टर 50 तो सेकेंड प्योर स्ट्राटेजी पड़ा इन्वेंटरी फास्ट होची आउटपुट इंक्रीज डिक्रीज प्रोडक्शन कमाया बढ़ेबा बा सेकंड इन्वेंटरी कमाया बढ़ेबा देन थर्ड तीन नंबर कम कहला सब कॉन्ट्रैक्टिंग कले 100% ता माने आप पाखे तीन टा प्योर स्ट्रेटेजी रहले क्लियर हमें तीन टा जगह कॉस्ट बाहर करबा जोडा हमको मिनिमम कॉस्ट पड़ो सेटा फॉलो करबा हला प्योर स्ट्रेटेजी 1 कम कहला इंक्रीज और डिक्रीज इन increase or decrease in output strategy 1 pure strategy 1 pure strategy 1 ma kahla increase or decrease the output इनक्रीज और डिक्रीज द आउटपुट प्योर स्ट्रेटेजी 1 से कहला आमे आउटपुट इनक्रीज करले केते खर्च हो पिला माने 150 पर यूनिट डिक्रीज करले 200 पर यूनिट तो एबे हमें कम करबा केते कॉस्ट हो बाहर करबा प्योर स्ट्रेटेजी 1 क्वार्टर कितना है 1 2 3 4 5 6 7 8 आठटा क्वार्टर अछि डिमांड आठटा क्वार्टर रो डिमांड भी दे दी छी कॉस्ट ऑफ increasing output cost of decreasing output total cost hello everyone demand number kon chhi question dekhi pokai to demand keta chhi first quarter re 270 second quarter re 220 third quarter re 470 fourth quarter re 670 तापर क्वार्टर रे 450 तापर क्वार्टर रे 270 तापर क्वार्टर रे 200 तापर क्वार्टर रे 370 दिस आर द डिमांड ऑफ 8 क्वार्टर फर्स्ट क्वार्टर डिमांड 270 सेकंड क्वार्टर ऑफ 220 थर्ड क्वार्टर ऑफ 470 फोर्थ ऑफ 670 फिफ्थ ऑफ 450 फिफ्थ ऑफ 450 सिक्स्थ ऑफ 270 सेवंथ ऑफ 200 एट्थ ऑफ 370 दिस आर द डिमांड ऑफ 8 क्वार्टर कॉस्ट ऑफ इंक्रीजिंग आउटपुट फर्स्ट क्वार्टर में हमर डिमांड अछि 270 हमें 270 ही प्रोडक्शन करले हमें इंक्रीज करले डिक्रीज कर ध्यान दे पिला हमें क्वार्टर नंबर 1 रे 270 थिला हमें क्वार्टर नंबर 1 रे 270 प्रोडक्शन करले इंक्रीज डिक्रीज किछि हे इंक्रीज डिक्रीज दुई नंबर क्वार्टर पर को हो दुई नंबर क्वार्टर पर को डिक्रीज हो तो फर्स्ट क्वार्टर में केते करले 270 सेकंड क्वार्टर केते करले 220 माने आउटपुट कम मिलाला पड़ला 270 और 250 ता माने आउटपुट हमर कोन ले कमिला केतरा 270 रु 220 ले केते आउ 50 टा कमिला
माने कॉस्ट ऑफ इंक्रीजिंग आउटपुट कॉस्ट ऑफ डिक्रीजिंग इंक्रीज तो नहीं डिक्रीज है ना डिक्रीज के तरह 50 का डिक्रीज है ना तो गुटे गुटे डिक्रीज है कितने पिला माने हमको क्वेश्चन एक कोची गुटे गुटे डिक्रीज है 200 गुटे गुटे डिक्रीज है 200 खर्च हो तो माने आपको 50 का डिक्रीज है 50 * 200 कितने खर्च हो 10000 तो माने टोटल खर्च आइला हमरो क्वार्टर 2 रे 10000 आउ जरे कोची पिला माने क्वार्टर 1 रे 270 आउटपुट करले गोटे को 50 200 टाका खर्च हो यदि आउटपुट बढ़ेगा गोटे को 100 ता माने 200 एक्स्ट्रा करबे गोटे गोटे एक्स्ट्रा करले 150 केते 200 टू 150 केते 30000 ता माने आमर जे डिग्री से थर्ड क्वार्टर रो खर्च आसला 30000 ता 670 टू 450 माने कोन लागले माने 670 आमे चार नंबर क्वार्टर करथले 5 नंबर क्वार्टर 450 करिया माने आउटपुट डिक्रीज हेगला माने डिक्रीज रे कॉस्ट पडिबो केतेटा केतेटा डिक्रीज हेला 470 माइनस 450 220 220 ता माने केते होछु 36000 36000 खर्च हो ता परे 7 नंबर 270 थिला 6 नंबर क्वार्टर रे 7 नंबर 200 हेला ता कोन लाभ कमिला केते कमिला 70 टा कमिला 70 टा कमिला गुटा केते लेखे 200 लेखे 70 ने 200 लेखे 14000 ता माने टोटल कॉस्ट आसला 14000 ता परे 8 नंबर क्वार्टर 370 7 रे क्वार्टर 200 200 270 माने 170 इंक्रीज हेला इनटू 150 लेके 170 इनटू 150 माने कते 25500 ता माने टोटल अमाउंट कॉस्ट कते नेला 25500 ता माने पिला माने आमर सब जन के से जो 8000 पटर कॉस्ट में से कते आसे 197000 ता माने कोन लागे ध्यान दे पिला माने आमर प्योर स्टेटमेंट कोन कोला इंक्रीज और डिक्रीज इन द आउटपुट से कहला आउटपुट इंक्रीज है गोटे गोटे यूनिट को 150 टका खर्च हो छि आ आउटपुट डिक्रीज है गोटे गोटे यूनिट को 200 टका खर्च हो छि एवं तने प्रथम क्वार्टर रे किसी खर्च होय नै इंक्रीज नै कि डिक्रीज नै दुई नंबर क्वार्टर आ कोन है कमी गला 270 रु 220 रु गला माने 50 टका कम करिया 50 टका कम करले डिक्रीज रे कॉस्ट आसीबो 50 से 200 माने कमीले 200 टका बढिले 150 टका दुई रु तीन गला 220 देले 470 गला ता माने 250 टका एक्स्ट्रा प्रोडक्शन करले 250 से 150 टका ए हिसाब रे इंक्रीज डिक्रीज तक को कॉस्ट बाहर करबो हमर प्योर स्ट्रेटजी 1 पर आसला प्योर स्ट्रेटजी 1 अप्लाई करले इंक्रीज और डिक्रीज ऑफ द आउटपुट कमे ता सेमिति करे द्वारा हमर 8टा क्वार्टर रे माने 2 वर्ष रे लक्ष्य 17000 टका खर्च होला हला कि माने गोटे प्योर स्ट्रेटजी आसला एटा कोसे लिखि दियो बुझ ता पर हमें प्योर स्ट्रेटजी 2 बोलबो हला हेलो प्लान एडी तुमरो गोटे क्वेश्चन आसी सर फर्स्ट क्वार्टर रे 270 रे इंक्रीज डिक्रीज हेनी कि तार आंसर होजो प्लान फर्स्ट क्वार्टर तमे बिजनेस स्टार्ट करलो रे 270 डिमांड थिना 270 माय फैसिलिटीज अरेंज करलो 270 प्रोडक्शन करलो इंक्रीज डिक्रीज दिछ ना जेन कॉस्ट खर्च आसी बनी तो सेकंड क्वार्टर परटो तमरो कमी लगे बढ़ा सके से माय सेकंड क्वार्टर परटो तमरो इंक्रीज डिक्रीज आ देले आसीबो गोटे क्वेश्चन आसी पाइले ता पर आउ गोटे कथा क्वेश्चन आसी सर
आमे जदि अधिका प्रोडक्शन करियो ताले हम ओवरटाइम दव पडियो तो सही हिसाब रे हमर कॉस्ट पडियो तो ओवरटाइम हम 250 टका खर्च हो छि इंक्रीज करे ठीक अछि हम बुझा पडियो सर डिक्रीज करले 200 टका किन खर्च होय सर अरे डिक्रीज करले हमर जो वर्कर माने आसी काम करते ताको तो पढ़ावली कहले खाले पढ़े कि एक्स्ट्रा पैसा देले तो जेबे ना जदि त माने चाकरी पाइबो तम चाकरी बाहर कर दियो ताले तो पडि एक्स्ट्रा पैसा देकि से बाहर करबो सही हिसाब रे आमे जदि आउटपुट कम करबा ताहले भी खर्च जदि आउटपुट अधिक करे ताहले भी खर्च जदि सब वर्ष समान आउटपुट करबा ताहले हम कोन वर्कर आनिबा दरकार नै कि पूर्ण वर्कर बाहर करबा दरकार नै जदि सेम प्रोडक्शन पर इन्वेंटरी मेंटेन करबा ताहले कॉस्ट गुडा होबनि त हमरा प्योर स्ट्रेटेजी 1 रे किछि इन्वेंटरी करि परिबा नै कि सब कॉन्ट्रैक्टिंग करि परिबा नै केवल कोटेज करि परिया इंक्रीज डिक्रीज ताहेला प्योर स्ट्रेटेजी माने जोड अप्लाई करबा कोटे के अप्लाई करबा आमे एडी इंक्रीज आउ डिक्रीज ऑफ आउटपुट करले बुझा पड़ा इंक्रीज और डिक्रीज करबे जको हमर ऑनलाइन 97 खर्च होला तापर एको देखिबा प्योर स्ट्रेटजी 2 कोन देछि इन्वेंटरी काईना से को इन्वेंटरी मेटा को गुटो रो 50 टा खर्च होली त हम इन्वेंटरी देखे कोन होछ प्योर स्ट्रेटजी 2 प्योर स्ट्रेटजी 2 कौन कहलाए इन्वेंटरी प्योर स्ट्रेटजी 2 होजे इन्वेंटरी हला ये बड़ा हो पड़ता क्वार्टर क्यूमुलेटिव डिमांड प्रोडक्शन क्यूमुलेटिव प्रोडक्शन इन्वेंटरी एडजस्टेड इन्वेंटरी कॉस्ट पहले पहले हमें सो पहले हमें हम को एक्टिव से दरकार फर्स्ट क्वार्टर हम कितना क्वार्टर से आता है 1 2 3 4 5 6 7 8 हमरा 8 क्वार्टर से क्या है 8 क्वार्टर का डिमांड हम क्वेश्चन दे छी 8 क्वार्टर डिमांड दे छी 270 220 470 670 450 270 200 370 हला हम कोन देला डिमांड तापर हम क्यूमुलेटिव डिमांड के दे दे छी क्वेश्चन नला बाहर भी कर पाथले क्यूमुलेटिव के दी 270 270 220 में से लास्ट से पिला हमें 490 490 के 470 में से लास्ट पिला हमें आपसे 960 960 के 670 में से लास्ट से 1630 1630 तापर 2080 2350 2550 2920 दैट मींस लाने आंकर दे क्वेश्चन दे छी क्वार्टर डिमांड क्यूमुलेटिव डिमांड क्यूमुलेटिव समस्त को जणा छी क्यूमुलेटिव रिक्वेस्ट बाहर कर तोले गोटे डिमांड बराबर डिमांड बेसे के छी 270 के 220 से 490 490 के 470 में 960 960 से 670 में 1630 1630 में 450 में 2080 2080 में 270 में 2350 2350 में 200 में 2550 2550 में 300
तो आमको ये जिन क्वेश्चन अवेलेबल अच्छे टेनसन ना दरकार नहीं आगे देखा प्रडक्शन आम कमी प्रडक्शन कमी ध्यान दि मुझे प्रडक्शन कमी करेंगे प्रडक्शन इज इक्वल टू मोर टोटल डिमांड बाय कितना क्वार्टर नंबर ऑफ क्वार्टर ताने हमर टोटल डिमांड केते मिला हमें हमर देखो डिमांड 272 24 76 74 50 272 100 सब मिला हमर टोटल डिमांड हो जी 2920 ताने हमें टोटली केते प्रोडक्शन करबा 2920 प्रोडक्शन करया छ हमर 8 क्वार्टर ताने पर क्वार्टर केते आसो हमर इज इक्वल टू पर क्वार्टर 2920 बाय 8 2920 बाय 8 तो हमर केते आसो पिला हमने 365 ता माने हमर कोन लेके ध्यान दियो आमे प्रोडक्शन पर क्वार्टर केते करया छ 365 काई आमे ये कोन करया पिला ने इन्वेंटरी मेंटेन करबा इन्वेंटरी मेंटेन करला हमें केतरा प्रोडक्शन करला अधिक प्रोडक्शन करला होले बोले इन्वेंटरी हमको बेसी पड़ जेबो कम प्रोडक्शन करया होले बोले हमर इन्वेंटरी पे शॉर्टेज पड़ जेबो तो हमें कौन करबा एवरेज बाहर करबा एवरेज जहां आसला ता प्रोडक्शन करबा ता माने कौन हो हमर जो अधिक को क्वार्टर में प्रोडक्शन हो जाय छे सेटा हमर स्टॉक रख जेबो इन्वेंटरी रे यदि कम हला इन्वेंटरी काटी देलो ता माने हमको टोटल दरकार था केते टोटल 2920 दरकार था 8 क्वार्टर रे माने पर क्वार्टर 365 आसुचे ता माने पर क्वार्टर केते प्रोडक्शन करबा 365 प्रोडक्शन करबा 365 और क्वार्टर का ना 365 कोला काहे कि ना हमर टोटल 8 क्वार्टर रे 2920 दरकार त माने पर क्वार्टर जे हमें 365 करबा ताहले हमर समान पूरा 8 क्वार्टर समान हो ठीक है ता परे कि मोले के प्रोडक्शन हम कडे हो छी 365 बाय 365 मिस ने केतरा हो छी हमने 730 रे 365 मिस ने केतरा हो छी 1095 then 1460 then 1825 then 2190 2555 2920 ता माने पिला हम कोन डिमांड क्यूमुलेटिव डिमांड क्वेश्चन दे दिला प्रोडक्शन हम एवरेज बाहर करी गले क्यूमुलेटिव प्रोडक्शन बाहर कर एतिकी तो अच्छी कार कुछ डाउट न तो आराम से पूछ लो डिमांड क्यूमुलेटिव डिमांड प्रोडक्शन क्यूमुलेटिव प्रोडक्शन प्रोडक्शन की जैसे है टोटल डिमांड बाय नंबर ऑफ क्वार्टर हमको 2920 प्रोडक्शन करे बचे 8 क्वार्टर त माने पर क्वार्टर 365 करे ठीक होयो एति के पर एबे इन्वेंटरी इन्वेंटरी की जैसे पिला हमने ना हमरो क्यूमुलेटिव डिमांड आउ क्यूमुलेटिव प्रोडक्शन रो डिफरेंस होची इन्वेंटरी देखो हमरो फर्स्ट क्वार्टर केते डिमांड थिला 270 ए दिटा डिफरेंस बा हम तो नंबरिंग करबे त हम कोसे बुझिबो 1 2 3 4 5 इन्वेंटरी टाइप के जैसे को ना क्यूमुलेटिव डिमांड आउ क्यूमुलेटिव प्रोडक्शन का डिफरेंस है सर क्यूमुलेटिव प्रोडक्शन को डिमांड करले माने 5 - 3 तो कोटा 6 = 5 - 3 ता माने मोर प्रोडक्शन को डिमांड वाला पर जोड़ा पड़ करबो सीधा आइलो इन्वेंटरी एडजस्टेड इन्वेंटरी कहबे टोटल कॉस्ट एडजस्टेड इन्वेंटरी केते एडजस्टेड इन्वेंटरी हो छि पिला माने 7 इज इक्वल टू 6 प्लस केतो होइ सेबा कॉस्ट हो छि 8 हेलो ए ध्यान दे पिला माने हमें की को करबा एबा हम इन्वेंटरी काटबा इन्वेंटरी के मिली ना हमें प्रथम क्वार्टर रे प्रोडक्शन बोले 365 सेल एकी 270 365 में 270 करबा ता माने 5 नंबर कॉलम हो 3 नंबर कॉलम करबा 6 कॉलम नंबर 6 इन्वेंटरी टाइप के जो 5 नंबर कॉलम और 3 नंबर कॉलम फेल हो तो 365 हमर प्रोडक्शन को 270 होगा हमर इन्वेंटरी रहला 95 हला तब सेकंड क्वार्टर दीटा क्वार्टर में से हम 370 प्रोडक्शन करले दीटा क्वार्टर में हमर 490 सेल है तब हम कितना रहबो 240 रहबो तब तीनटा क्वार्टर प्रोडक्शन 1095 तीनटा क्वार्टर डिमांड 960 135 प्रोडक्शन 1460 डिमांड 1630
माइनस 170 इडी हमर पिला में शॉर्टेज आसला कहना चाहता पत्र में 460 हमें प्रोडक्शन पथले हमें 430 हमें कोन बोले 430 हमें डिमांड ता हमें शॉर्टेज पड़ला तापर पांचटा पत्र 1825 2080 ता हमें एडी हमें शॉर्टेज पड़ला केते माइनस 255 2190 2350 एडी भी शॉर्टेज पड़ला केते माइनस 160 शॉर्टेज पड़ला तापर एडी केते 2550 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
करिवारी ध्यान दबो कि माने मैनेजर सब बले डिमांड फुलफिल करबा को बाध्य डिमांड फुलफिल न करे बोली कहले आमो डिमांड बदले आउ के सेल कर दबो आमो सेल कमले प्रॉफिट कर दबो त हमरा डिमांड फुलफिल करे रहछ कोन करे रहछ मोर मैक्सिमम शॉर्टेज केते मोर मैक्सिमम शॉर्टेज 255 ता माने मु जदि ओपनिंग स्टॉक रे 255 यूनिट रखि देबे ता माने मो बेटर मैनेज हेई पड़ेबो मु ओपनिंग स्टॉक रे को बोले मोर यूनिट जहां रहय मोर प्रथम क्वार्टर रे का मु एक्स्ट्रा रखि देबे 255 का ता माने 255 यूनिट हेलो प्यारे मु को देखो 7 नंबर कॉलम इज इक्वल टू 6 नंबर कॉलम माने यूनिट रे हमर जहां आसीबो कथा प्लस मु ओपनिंग रे 250 रे एक्स्ट्रा मेंटेन करू ता माने एही शॉर्टेज हो पड़िबनी मैक्सिमम शॉर्टेज जदी मु ओपनिंग यूनिट रे रखबे ताहाले मटा शॉर्टेज ता पड़िबो नाही जदी मु ओपनिंग रे 255 रखबे ताहाले मोर एही प्रथम क्वार्टर के पेमेंट होइबो 255 ऑलरेडी रखि दे प्लस 95 आसीला टोटल मिसे दियो 255 प्लस 95 मिसे केते आसी पिला माने 350 तापर 4240 255 थिला मिसे केते आसीबो 495 135 प्लस 255 थिला मिसे केते आसीबो 390 एडी शॉर्टेज थिला माइनस 170 प्लस माइनस 170 प्लस 255 इज इक्वल टू केते मिला हमें 85 एटा केते माइनस 255 प्लस 255 इज इक्वल टू 0 एटा केते माइनस 160 प्लस 255 इज इक्वल टू केते मिला हमें माइनस 160 प्लस 255 इज इक्वल टू 95 तब प्लस 5 प्लस 255 इज इक्वल टू केते पिला माने इज इक्वल टू 260 हला ता परे 0 प्लस 255 इज इक्वल टू केते 255 हला तो ए तीनटा में लिख दो छी 95 प्लस 225 इज इक्वल टू केते 350 240 प्लस 255 इज इक्वल टू केते 495 135 प्लस 255 इज इक्वल टू केते 390 हेलो पिला ता माने मो एडजस्टेड इन्वेंटरी रे कोन करली एडजस्टेड इन्वेंटरी मो देखली पिला माने मोर जहां जहां इन्वेंटरी थिला सेतिर देखली मोर सबटु मैक्सिमम शॉर्टेज पहुंची क्वार्टर नंबर 5 रे क्वार्टर नंबर 5 रे 255 शॉर्टेज पहुंची मु जदि ओपनिंग स्टॉक का 255 मु एक्स्ट्रा रख देबे ताले मोर केबे भी शॉर्टेज पड़िबो नाही देखो मोर 2920 डिमांड 2920 प्रोडक्शन तो डिमांड इक्वल प्रोडक्शन समान है किंतु मु जो ओपनिंग स्टॉक रे 255 रख देबे सेटा क्लोजिंग स्टॉक रे भी बड़ा काछे काईना मुडे एक्स्ट्रा रख के कारण मा एडी एक्स्ट्रा रखबा जबो मा एडी मोर इन्वेंटरी जीरो ला माने डिमांड सप्लाई समान होला जदि मोर 255 न रखता ले ताले पार्ट नंबर 5 रे मु पूरा डिमांड फुलफिल करि पाइ ना थाती पूरा डिमांड फुलफिल करि पाइ नि मते कोन करे पड़ला ओपनिंग स्टॉक रो 255 रे टके पड़ला काई 255 रखि काईना मोर मैक्सिमम शॉर्टेज 255 हला एबे कॉस्ट बार बोलतो से कॉस्ट केते करछि इन्वेंटरी मेंटेन करिया पाइ गोटे गोटे यूनिट को 100 टका करछि कोन करछि इन्वेंटरी मेंटेन करिया पाइ गोटे गोटे यूनिट को ए सॉरी 50 टका करछि रुपीस 50 पर क्वार्टर टू कैरी द आइटम इन इन्वेंटरी ता माने गोटे गोटे को 50 टका करछि ता माने हमर क्वार्टर वाले केते रहला 350 50 माने
इडी कितना रहेगा 495 इनटू 50 टका लिखे इडी कितना रहेगा 390 इनटू 50 टका लिखे 85 इनटू 50 टका लिखे 0 इनटू 50 95 इनटू 50 260 इनटू 50 255 इनटू 50 એટલે કેટલા આવશે તમને 17,500 तापरे 19,500 तापरे 4250 तापरे 0 तापरे 4750 तापरे 13,000 तापरे 12750 तो टोटल कॉस्ट मोर कितना सिला टोटल कॉस्ट कितना सिला जाने टोटल कॉस्ट आस्ता 96,500 हेलो बनाने आउटर कोचे पीओ स्ट्रेटजी इनटू व्हिच इज इन्वेंटरी पीओ स्ट्रेटजी इनटू इन्वेंटरी इन्वेंटरी मेंटेन करले आपर टीवी कॉस्ट आछे ना आपर आटा क्वार्टर रे आटा डिमांड ला क्युमुलेटिव डिमांड ला आमे प्रोडक्शन बाहर करले टोटल डिमांड पे नंबर ऑफ क्वार्टर आमे 2920 डिमांड आछे बाय आर करले माने टोटल क्वार्टर का 365 प्रोडक्शन करले प्रोडक्शन भी बाहर पड़ला क्युमुलेटिव प्रोडक्शन भी बाहर पड़ला इन्वेंटरी की मीडिया से बोला क्युमुलेटिव प्रोडक्शन माइनस क्युमुलेटिव डिमांड इन्वेंटरी पाला इन्वेंटरी कलर टाइम पर 255 शॉर्टेज पड़ला 255 शॉर्टेज पड़ले तो डिमांड पूरी करी परे सेठ हम ओपनिंग स्टॉक का 255 एक्स्ट्रा रख दो छी ता माने हम स्टॉक जहां भी आसीला प्रोडक्शन हिसाब से सेठ हम 255 एक्स्ट्रा इन्वेंटरी ऐड कर देली जहां आसीला मल्टीपल बाय 50 कहना से कोजे गोटे गोटे इन्वेंटरी जदी हम गोटे गोटे इन्वेंटरी स्टॉक में रखे पाई इन्वेंटरी रखिबा ताला हम ₹50 खर्च होला तो हमर टोटल कॉस्ट आसा इन्वेंटरी प्योर प्योर स्ट्रेटजी ऑफ इन्वेंटरी टोटल कॉस्ट 96,500 हला लिख दियो हेलो बिला में निबोचे प्योर स्ट्रेटजी 3 कौन वाला सब नंबर की प्योर स्ट्रेटजी 3 कौन वाला सब नंबर की हैला प्योर स्ट्रेटजी 3 जुड़ा हो सब नंबर की एटा हो सबन इजी टा सबन इजी ना हम तीनटा प्योर स्ट्रेटजी सबन इजी स्ट्रेट प्योर स्ट्रेटजी हो सब नंबर की हैला क्वार्टर डिमांड प्रोडक्शन सब कंट्रैक्ट कॉस्ट सब कुछ इजी हो जी पिलाना
सब कॉन्ट्रैक्टिंग क्योंकि देखिए आप क्वार्टर 1 2 3 4 5 6 7 8 डिमांड कितना क्या है 270 220 470 670 450 270 200 370 दिस आर द डिमांड ता माने हमें सब कॉन्ट्रैक्टिंग होचे माने प्रोडक्शन केते करबा देखो पिला माने हमें इन्वेंटरी रखे पे हमर कोनो जगह नाही हमें इन्वेंटरी रखे पे हमर कोनो जगह नाही कहना हमें सब कॉन्ट्रैक्टिंग वाले इन्वेंटरी करि परबे ने प्योर स्ट्रेटजी कथा कहोचे हमें जहां भी प्रोडक्शन करबा एदो सेल करबा किंतु रखि परबा नाही हला ता माने मु जदि 270 के प्रोडक्शन करबे ताले 270 सोइला सेकंड क्वार्टर में 50 वाले रखि पड़ी रखे पे जगह नाही ता माने केतरी प्रोडक्शन करे सबटु मिनिमम टाइम प्रोडक्शन करबा सबटु मिनिमम केते सबटु मिनिमम जे 200 जदि प्रोडक्शन करे हमर केबे भी बड़का हबो नाही कैना हो पखे जे इन्वेंटरी नाही हमर स्टॉक नाही हमर गोडम नाही मु एक्स्ट्रा प्रोडक्शन करे रखि पारिबे नाही त मु सब बेले जेतो मु सब कॉन्ट्रैक्टिंग कथा चिंता करी मु सब बेले मिनिमम टाइम प्रोडक्शन करबे हमर प्रोडक्शन केते करबे सब क्वार्टर रे 200 प्रोडक्शन करबे प्रोडक्शन प्रोडक्शन करली सेकंड क्वार्टर मिनिमम डिमांड 270 डिमांड 200 प्रोडक्शन करले आउ होला 70 टा सब कॉन्ट्रैक्ट करबे सेकंड क्वार्टर में 220 रु 200 केरी कर देले आउ 20 टा सब कॉन्ट्रैक्ट करबे ता परे 470 रु 200 टा केरी करले आउ 270 सब कॉन्ट्रैक्ट हो 670 रु 200 करले आउ 470 सब कॉन्ट्रैक्ट हो 450 रु 200 करले आउ 250 सब कॉन्ट्रैक्ट हो 270 रु 200 करले आउ 70 सब कॉन्ट्रैक्ट हो 200 डिमांड रु 200 करले सब कॉन्ट्रैक्टिंग 0 370 रु 200 केरी करले सब कॉन्ट्रैक्टिंग 170 मतलब कि हमें एबे कॉस्ट केता सुमो से कहि छी कॉस्ट ₹100 पर यूनिट ₹100 माने केते ना हम 70 टा करली 100 टा लिखिन 7000 20 टा करली 100 टा लिखिन 2000 270 टा करली 100 टका लेके 27000 470 टका ले 100 टका लेके 47000 250 टका ले 100 टका लेके 25000 70 टका ले 100 टका लेके 7000 हला बिना ता परे 0 100 टका लेके 0 तापर 170 100 टका लेके 17000 एबे देयरफॉर टोटल कॉस्ट केता आसले पिला ए सब जक मिसा देले टोटल कॉस्ट आ पछि 1,32,000 टोटल कॉस्ट आ 1,32,000 हला एडा वेरी इजीटा मोर टोटल क्वार्टर आटा किना आटा डिमांड दे दिछि मु मिनिमम डिमांड आ प्लस होली बाकी टा मु सबट्रेड कर देली सबट्रेड ने 400 रुपैया देके 1,32 एक्सपेंसेस असल एबे पिला आमे देखिबा प्योर स्ट्रेटजी तीनटा प्योर स्ट्रेटजी 1 प्योर स्ट्रेटजी 2 प्योर स्ट्रेटजी 3 कॉस्ट केता असला प्योर स्ट्रेटजी 1 ने पिला आमे कॉस्ट असली 1,97,000 प्योर कॉस्ट चले प्योर स्ट्रेटजी 2 रे असली 96,500 प्योर स्ट्रेटजी 3 रे असली पिला आमे 1,32,000 ता माने आमे प्योर स्ट्रेटजी 3 टा रे आमर कॉस्ट आसीला केता आसीला प्योर स्ट्रेटजी 1 जदि हम अप्लाई करबा जदि इंक्रीज और डिक्रीज जदि आउटपुट करबा त हम 1,97,000 कत होची प्योर स्ट्रेटजी 2 हो जे हमर बिना रे इन्वेंटरी मेंटेन करले 96,500 कत होची प्योर स्ट्रेटजी 3 जदि हमें सब कॉन्ट्रैक्ट करबा 1,32,000 त माने हम कोडा करिया बिना ने हमें सब बेले सब मिनिमम कॉस्ट करबा सेते हमें करबा प्योर स्ट्रेटजी 3 हमें कोडा करबा प्योर स्ट्रेटजी 3 त फार्मूला देखिबो एस the total cost is minimum in
pure fantasy. Two, that is inventory. So this strategy should be implemented. Hello, everyone. आप अगर इंडिया के उस रेडियो दिला कौन इंडिया दिला क्या हमें एक दो आमे इंक्रीज डिक्रीज करी परिवार नॉलेज आमे इन्वेंटरी मेंटेन करी परिवार नॉलेज आमे सॉफ्ट कंट्रोलिंग करी परिवार तीन तरह से हम लोग जोधी आमे इंक्रीज डिक्रीज करे 1,97,000 पर चोर चुजी जोधी आमे इन्वेंटरी मेंटेन करे 96,500 पर चोर चुजी जोधी आमे सब कंट्रोलिंग करे बार लॉक के 32,000 टाइम पर चोर चुजी सेफ्टी हमारे सब लोग कॉम कॉस्ट कर चुके हैं प्योर स्ट्रेटजी तो ताकि इन्वेंटरी रहे सिस्टम में प्योर स्ट्रेटजी टू का इम्प्लीमेंट करे कौन कंक्लूजन कौन लेके रहे एज द टोटल कॉस्ट इज मिनिमम इन प्योर स्ट्रेटजी टू दैट इज इन्वेंटरी सो दिस स्ट्रेटजी शुड बी इम्प्लीमेंटेड प्योर पिला में या सहित हमरा सॉरी वाला कौन एग्रीगेट प्लानिंग हैला एग्रीगेट प्लानिंग क्लास सरला गोटे प्रॉब्लम होता बेले बेले परीक्षा भी आसूँ ध्यान देखिए भविष्य नोट करें थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग।